तो बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि कौन सी टेस्ट बुक कौन सी जो टेस्ट सीरीज है सबसे बेस्ट जो टेस्ट सीरीज है उसमें से आप ग्रेड अप या टेस्ट बुक को रख सकते हैं, यानी मतलब दोनों एक प्रकार से बेस्ट है। लेकिन इसमें से भी एक बेस्ट है जो कि मैं आपको बताऊंगा क्यों बेस्ट है। देखते हैं सबसे पहले ग्रेड अप के बारे में। ग्रेड अप क्या देखता है, रैंक वगैरह बताता है। 43 रैंक है, 9,324 रुपये 24 है में से। और इसमें अपने मार्क्स दिखाए गए हैं और सही मार्क्स जो हैं, गलत जो हैं और छोड़ा गया जो है, परसेंटाइल भी बताया, एक्यूरेसी बताई, सब कुछ बताया। ठीक है, इसके बाद अपन नीचे चलते हैं तो इसमें जो सब वही बताया है। इसमें वीकनेस स्ट्रेटेजी के में बताया है कि 2 वीकनेस है आपकी, और कुछ वीकनेस में नहीं बताया है इन्होंने डायरेक्ट कि स्ट्रेटेजी के में क्या क्या वीकनेस है। और स्ट्रेंथ में डीआई वगैरह बताया है, अरिथमेटिक बताया है और नॉन वर्बल रीजनिंग वगैरह। तो उतना खास इन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया है कि मेरी वीकनेस और माई स्ट्रेंथ क्या है। जिस तरह से आपको अभी बताऊंगा कि टेक्स्ट बुक ने इसको बताया है कि मतलब कैसे तुम्हारे वीकनेस है और क्या है। स्कोर कार्ड है, एक्यूरेसी वगैरह के लिए देखने के लिए है। इधर ठीक है, वो उसी जैसा है। और तो देखते हैं, आप आते हैं अपन टेक्स्ट बुक के बारे में। तो टेक्स्ट बुक में देखेंगे, टेक्स्ट बुक में भी क्या है, रैंक बताइए इन्होंने, रैंक ठीक है, रैंक है। और इसमें 82 पॉइंट। अब आप इसमें एक फ़ायदा ये है कि आप इससे ये भी चेक कर सकते हैं कि ओबीसी की रैंक क्या है और जनरल की रैंक क्या है और एसटी एससी की क्या है कट ऑफ। तो उसके हिसाब से आप थोड़ा सा कि मान लो जनरल से हैं तो उसमें आपको जनरल से पता चलेगा कि मैक्सिमम कितनी जा सकती है। तो बेस्ट बेस्ट 100 है, इसमें बेस्ट बताया है, एवरेज बताया गया है। अब वीकनेस में देखिए, वीकनेस बड़े अच्छे से बताता है कि आपकी वीकनेस क्या है, वीक पॉइंट क्या है और स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है। तो ज्योमेट्री में जैसे वीक पॉइंट मेरा ज्योमेट्री बताया, क्योंकि एक क्वेश्चन था जो नहीं बना था। अब ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी में भी इन्होंने भी एक क्वेश्चन रहा होगा। तो क्या है, एडवांस में ज़्यादा आती नहीं है तो मैं उस पर ज़्यादा फोकस नहीं करता हूँ उतना ज़्यादा, यानी मतलब करता हूँ लेकिन कुछ क्वेश्चन छूट जाते हैं, हो सकता है। ज्योग्राफी वगैरह है तो उतने अच्छे से रिवाइज नहीं कर पाई है। तो ज्योग्राफी मेरी वीक है, वीक कह सकते हैं। प्लेस इन न्यूज़ करंट अफेयर का है, करंट अफेयर क्या है, पुराना है थोड़ा सा, अभी टेस्ट सीरीज लगाई है तो इस कारण से। इंडिया एंड वर्ल्ड ये अलग है। इंडियन ज्योग्राफी 33% यानी 2 गलत हो गए हैं। तो मतलब ज्योग्राफी में भी वीक हूँ, मुझे ज्योग्राफी पे काम करना चाहिए। बुक एंड ऑथर पे मुझे काम करना चाहिए क्योंकि बुक एंड ऑथर से कमा है। और मेरी रीजनिंग में क्या है, क्लासिफिकेशन में एक क्वेश्चन बना है, एक क्वेश्चन नहीं। तो यानी मतलब मुझे इन सब्जेक्टों पे फोकस करना चाहिए। बायोलॉजी में भी देख सकते हैं, बायोलॉजी में मेरे 2 क्वेश्चन गलत हैं यानी 66%। यानी मतलब इन पे हमें वर्क करना चाहिए। केमिस्ट्री में भी थोड़ा सा वर्क ज़रूरी है। डे एंड इवेंट, इसके बाद अब सिंप्लीफिकेशन हो गया। देखो सिंप्लीफिकेशन में इतने क्वेश्चन है तो मतलब एक है, इधर से मैं मतलब कंडीशन आपकी ठीक आने लगे। एंशिएंट हिस्ट्री जे क्यों रखें इसने वीक पॉइंट पे, हो सकता है मैंने टाइम ज़्यादा लिया हो तो इस कारण से इनको थोड़ा सा वीक में। बाकी आप 100% से देख सकते हैं कि मतलब ठीक है, अपने लिए सही है। अब देखते हैं इसके बाद, इसमें ये बता दिया है कि मेरे वीक स्ट्रॉन्ग पॉइंट देख सकते हैं आप। फिजिक्स मेरी अच्छी है तो क्योंकि अपन साइंस बैकग्राउंड से हैं तो फिजिक्स में थोड़ा सा एडवांटेज मिल जाता है। तो फिजिक्स मेरी अच्छी है, तो फिजिक्स में बता दिया कि अच्छी है। आपकी नॉन वर्बल रीजनिंग जो है तो वो अच्छी है। सीरीज वगैरह में भी आप अच्छे हैं, पजल अच्छी है, मेंसुरेशन अच्छा है, परसेंटेज अच्छा है, डायरेक्शन अच्छा है, स्टेट टाइम एंड वर्क तो सभी अच्छे से बताता है। आपको पता चल जाता है कि आपके कौन कौन से सब्जेक्ट अच्छे हैं और कौन से नहीं है। उतना अच्छा ग्रेड अप पे नहीं बता पाता है क्योंकि उसने आपको बताया ही कि मैंने क्या क्या बताया उसमें। और इसमें आप देख सकते हैं टिप्स भी दी रहती हैं, करेक्ट दिए रहते हैं, इनकरेक्ट अलग से देख सकते हैं आप। तो उसमें ऐसा सेक्शन वाइज नहीं बने होते हैं, मार्क करने के लिए होते हैं। जो मार्क लगाते हैं आपको दोबारा सॉल्व करना है तो उसके लिए आप सही रहता है ये। और इसमें आप डायरेक्ट फ़िल्टर लगा सकते हैं, फ़िल्टर लगा के आप भी जैसे सॉल्व करते हैं तो फ़िल्टर लग जाता है। या जैसे हिंदी इंग्लिश में चेंज कर सकते हैं, उसमें भी चेंज कर सकते हैं। तो अब सॉल्यूशन की बात है, सॉल्यूशन में कौन बेस्ट है। तो ग्रेड अप के सॉल्यूशन देखें अपन। तो ग्रुप का सोल्यूशन है कि इनकरेक्ट और करेक्ट के लिए अनअटेम्प्ट है सेक्शन वाइज बनाया गया है। इसमें आप देखेंगे, इसमें जो बताया गया हिंदी इंग्लिश के लिए तो है ठीक है, लेकिन इसमें क्या है, जो एक्सप्लेनेशन रहता है वो तो बढ़िया है। खासकर करंट अफेयर के लिए एक्सप्लेनेशन बहुत बढ़िया रहता है। लेकिन इसमें एक खासियत है कि जो इंग्लिश में कई बार क्या है, इधर वो इंग्लिश में दे देता है, किसमें, ग्रेड अप में, हिंदी में नहीं भेज देता। कई बार इंग्लिश में सोल्यूशन दिया है इसने कई बार, मगर आपको एक इसमें एक मिलेगा कि आपको ये नहीं पता कि टॉपर ने कितना टाइम लिया। टॉपर ने कितना टाइम लिया, एवरेज टाइम कितना था, आपने सबसे ज़्यादा टाइम तो नहीं लिया, सबसे कम टाइम तो नहीं लिया। तो इसका एक कम यानी मतलब एक खामी कह सकते हो टेक्स्ट बुक की अपेक्षा। तो टेक्स्ट बुक में आपको दिखाता हूँ। हाँ, तो नेटवर्क इशू के कारण
थोड़ा सा अड़ा हो गया था। तो अभी इसमें देखते हैं, जैसे इसका सोल्यूशन देखते हैं। इसका सोल्यूशन में देखिए, आपको इसके सोल्यूशन में बहुत सी चीज़ें मिल जाएंगी। आपको दोबारा रीअटेम्प्ट करने के लिए मिल जाएगा, उसमें मिलता है सर। तो रीअटेम्प्ट के लिए रीअटेम्प्ट लगा सकते हैं आप। की पॉइंट और ये भी बताएगा कि आप कहाँ गलती कर रहे हैं। इसके बाद इसमें इसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आपने कितने सेकंड लिए और दूसरों ने कितने सेकंड लिए। जैसे कि इधर देखिए, आप 8 सेकंड 49% लोगों ने आंसर किया है, ये बताता है कि कितने लोगों ने आंसर किया है, और 8% 8 सेकंड में। और ये भी बताता है, जैसे कि आप डेस्कटॉप वर्जन में जाएंगे ना, तो वो बताएगा कि आप सुपर फास्ट हैं कि नहीं। ये देखो, एवरेज, टॉपर और यू, कितना आपने कितना टाइम लिया, 8 सेकंड लिया। और एवरेज लोगों ने किसने लिया, 20 सेकंड लिया। तो मतलब आपकी सिचुएशन अच्छी है इस क्वेश्चन में। तो आप क्वेश्चन ऐसा देख सकते हैं कि मतलब आपने क्वेश्चन कितने जल्दी अटेम्प्ट किया, कितने टॉपर कितने टाइम पे। टॉपर क्या है, टॉपर का कभी कभी लोड नहीं कर पाते हैं वो, तो टॉपर का नहीं डाल पाते हैं, किसी किसी में डला रहता है बाकी। लेकिन आपको एवरेज सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप एवरेज से ज़्यादा तो नहीं ले रहे हैं कोई टाइम में, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और टेक्स्ट बुक की सीरीज, अब आते हैं मेन मुद्दे पे कि किसकी टेस्ट सीरीज सबसे बेस्ट है। ठीक है, तो मेरे अकॉर्डिंग टेक्स्ट बुक की टेस्ट सीरीज बहुत अच्छी है, क्योंकि पैसे में भी कम है। जो टेक्स्ट बुक की टेस्ट सीरीज है ना, उसका उसका रेट आपको 269 समथिंग में पड़ेगा। 269 में 1 ईयर के लिए पड़ता है। जब ऑफर चलता है तो 269 में आपको 1 साल के लिए मिल जाता है, 269 में। और आप कोई भी एग्ज़ाम की टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं, कितनी भी टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं। इसमें मिनिमम टेस्ट सीरीज रहती हैं। ग्रेड अप में जो है मिनिमम टेस्ट सीरीज है, बहुत कम टेस्ट सीरीज है, और एज कम्पेयर टू टेक्स्ट बुक। तो टेक्स्ट बुक सबसे बेस्ट कह सकता हूँ। टेक्स्ट बुक बेस्ट सीरीज, सबसे बेस्ट सीरीज कौन सी है, टेक्स्ट बुक की। तो आप टेक्स्ट बुक को लगाइए, उसमें यूज़र भी ज़्यादा है। आप टेक्स्ट बुक में देखेंगे, टेक्स्ट बुक का यूज़र देखते हैं अपन। आप टेक्स्ट बुक के यूज़र पे जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि टेक्स्ट बुक का देखिए, 1 लाख क्या 3,13,000 लोगों ने दिया है। मतलब इतने इतने सारे आपको नहीं मिल सकते। 1,72,000, तो मतलब आपको बहुत वेरिएशन मिलेगा, क्योंकि 10वें टेस्ट तक भी आप देखेंगे, बहुत सारे टेस्ट भी लगा लेंगे ना, तो आपको रैंक यानी मतलब बहुत सारे स्टूडेंट की अपनी पोजीशन पता चलेगी बहुत सारे स्टूडेंट में। क्योंकि सबसे कम प्राइस में सबसे अच्छी टेक्स्ट बुक की टेस्ट सीरीज है। और दूसरी टेस्ट सीरीज भी है, अड्डा 247 है, ऑनलाइन तैयारी है। तो बाकी लेकिन आप टेक्स्ट बुक पहला रख सकते हैं, टेक्स्ट बुक को पहला रखेंगे। टेक्स्ट बुक पहला, ग्रेड अप दूसरा, और फिर ऑनलाइन तैयारी रख सकते हैं। ऑनलाइन तैयारी, फिर अड्डा वगैरह रख सकते हैं, अड्डा 247। लेकिन आपको टेक्स्ट बुक की रखना है या फिर ग्रेड अप की रखना है, दो के अलावा आप किसी में मत जाइए मेरे हिसाब से। और टेक्स्ट बुक सबसे बेस्ट है। तो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, और कमेंट करके बताना आपकी आपको कौन सी अच्छी लगती है। मेरे अकॉर्डिंग तो वो अच्छी है, तो आपको कौन सी लगती है तो आप बताना। ठीक है, जय हिंद। मार्क्स मेरे इस पे देख सकते हैं, इस वाले पे आप क्लिक करेंगे, जब आगे पीछे जाएंगे थोड़ी सी वीडियो पे, तो इस पे आप में टेक्स्ट बुक में कितने कितने नंबर मिले हैं, कौन कौन से टेस्ट में, वो देख सकते हैं। और आप थोड़ा सा पीछे आएंगे तो ग्रेड अप के लिए जो बताया, मेरे ग्रेड अप का आप इसमें देख सकते हैं, ग्रेड अप में कितने आए। तो इनको वीडियो को देखें तो आपको पता चल जाएगा कि मेरे दोनों में कितने आ रहे हैं, और कितना टफ है, और नंबर में दोनों में कितना अंतर है।